हाँ तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके इस प्यारे चैनल SJT सपोर्ट में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप कॉमेडी वीडियो बना रहे हैं तो उसके लिए आप साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से लाएंगे। बहुत प्रॉब्लम होता है दोस्तों साउंड इफ़ेक्ट लाने के लिए। आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं तब बारीकी से एक साउंड इफ़ेक्ट मिलता है और उसमें बहुत मेहनत करना पड़ता है। तो मैं आज के वीडियो में आपको बतलाने वाला हूँ कि साउंड इफ़ेक्ट आप कहाँ से डाउनलोड कीजिएगा जो कि आपको बिना मेहनत का मिल जाएगा। तो वो मिलने वाला दोस्तों मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, किसमें, डिस्क्रिप्शन में। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे दूंगा जहां से आप सारे साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकेंगे। तो फिलहाल चलिए अपने मोबाइल को होम स्क्रीन पर और देखते हैं कि कौन कौन सा साउंड इफ़ेक्ट है जो कि आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, जो कि आप जिससे आपका एक अच्छा सा कॉमेडी वीडियो बन जाएगा। तो चलिए अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर। और हाँ, साथ ही दोस्तों अगर आप अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यहाँ आपको हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। यूट्यूब हो या फिर एडिटिंग से कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसका सॉल्यूशन आपको वीडियो बना के दे दूँगा और बहुत ही जल्द देने वाला हूँ दोस्तों। ये साउंड इफ़ेक्ट भी मेरे दोस्तों ने कमेंट किया था, तो इसके लिए एक वीडियो बना रहा हूँ जिसमें कि सारा साउंड इफ़ेक्ट मैं डाल दूँगा। और साथ ही दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो में पासवर्ड है दोस्तों। क्योंकि अगर आपको विदाउट मेहनत का मिल रहा है तो बस आपको ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे, 2 से 3 मिनट लगेगा आपका, बाकी बस यहाँ साउंड इफ़ेक्ट आपको मिल जाएगा। तो चलिए दिखाते हैं कौन सा साउंड इफ़ेक्ट है। तो देखिए आ चुके हैं अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर। चलिए आपको काइनमास्टर ओपन करके दिखाता हूँ कि कौन कौन सा साउंड इफ़ेक्ट आपको मिलने वाला है, जिसमें कि आपको कम मेहनत लगेगा दोस्तों और साउंड इफ़ेक्ट आपको मिल जाएगा जिसको यूज करके आप अच्छी तरह से कॉमेडी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो चलिए दिखाते हैं हम आपको काइनमास्टर में कौन कौन सा वोकल है। चलिए फिलहाल तो एक कुछ ले लेते हैं ताकि आपको दिखाने में अच्छी तरह से आपको मैं अच्छी तरह से दिखा सकूं। चलिए देखिए ऑडियो में जाते हैं। ऑडियो में जाने के बाद जो जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा साउंड दोस्तों उसको भी सुनाते हैं आपको। देखिए ये हो गया दोस्तों, ये हो गया। फिर देखिए दोस्तों इसमें आपको टोटल साउंड मिल जाएगा जो कि एक कॉमेडी वीडियो को पर्याप्त है एडिट करने में, जिससे कि एक कॉमेडी वीडियो एडिट हो सकता है। ये देखिए ये देखिए ये देखिए साउंड इफेक्ट पंचिंग फास्टिंग भी है। पंच साउंड जो है दोस्तों ये लाफिंग है। देखिए ये सब हम कट करके बनाए दोस्तों, क्योंकि हमको भी बहुत मेहनत लगा था डाउनलोड करने के बाद, इसलिए आपको थोड़ा सा वक्त देना पड़ेगा अगर आपको ये मिल रहा है तो। ये देखिए देखिए इतना सा था दोस्तों, इससे आप एक अच्छी तरह से कॉमेडी वीडियो एडिट कर सकते हैं। चलिए चलते हैं, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।